ক্লিক করুন নিচে দেওয়া বেল আইকনে। সাবস্ক্রাইব করুন 24 আওয়ার্স টিভি কে, সব সময় আপডেট থাকুন খবরে। দেশ জুড়ে চলছে লকডাউন, নানাভাবেই লকডাউনে মানুষের পাশে দাঁড়াবার চেষ্টা নেতা নেত্রী, সাধারণ মানুষ, উচ্চবিত্ত মধ্যবিত্ত, স্বেচ্ছাসেবী কর্মী প্রত্যেকের। মোহাম্মদ শামশাদ, তিনি ভাইস চেয়ারম্যান ডিস্ট্রিক্ট কংগ্রেস কমিটি মাইনরিটি ডিপার্টমেন্টের, তিনি এদিন রমজান মাসের উদ্দেশ্যে শুভেচ্ছা বার্তা দেন। তিনি জানান, গোটা দেশ থেকে তথা বিশ্ব থেকেই প্রকোপ করোনার যে দাপট তা দূর হয়ে যাবে, তিনি এমনটাই দোয়া করেছেন। তিনি প্রত্যেক ইসলামিক ধর্মাবলম্বী মানুষের কাছে বলেন, প্রত্যেকেই ভালো থাকবেন, প্রত্যেকেই যেন এমন দোয়া করেন। 39 নম্বর ওয়ার্ডের কাউন্সিলরের বিরুদ্ধে এদিন তিনি ক্ষোভ প্রকাশ করেন। এই অঞ্চলে ঠান্ডা পানীয় জলের মেশিন থেকে শুরু করে আরও অনেক কিছু দরকার, কোনোটারই ব্যবস্থা নেওয়া হয়নি এখনও পর্যন্ত, এর বিরুদ্ধে তিনি ক্ষোভ উগড়ে দেন। এছাড়াও এই ওয়ার্ডের দুস্থ মানুষের রেশন দুর্নীতি নিয়েও মুখ খোলেন তিনি। তিনি বলেন, যে সমস্ত দুস্থ পরিবারের রেশন পাওয়ার কথা তারা পাচ্ছে না, পেয়ে যাচ্ছে বড় লোকেরা। তিনি জানান, টাকার লোভে বড় লোকেদের বিপিএল কার্ড দেওয়া হচ্ছে। এই ওয়ার্ডের কাউন্সিলর নিজে দায়িত্ব নিয়ে এমনটা করছেন। কিছু নেই মিলা এই কাউন্সিলর কা জারি আছে যে রেশন দিয়া যা রা ঘর ঘর মে সব কিছু না ওই সব কিছু নেই মিলা ভাই হাম লোগো কিছু নেই মিলা আপ বলিও আপকা নাম থোড়া বতাইয়ো আসগরি বেগম आपका बीपीएल कार्ड है नहीं। कुछ काउंसलर का तरफ से वो वाला कूपन वाला कार्ड मिला कोई कार्ड नहीं कोई चीज मिला है आगे टाइम का कार्ड आगे टाइम का अभी कुछ आपको नहीं मिल रहा है कुछ नहीं 21 दिन का लॉकडाउन खत्म होने के बाद भी आपको कुछ नहीं मिला कुछ नहीं आपको कुछ नहीं काउंसलर नहीं दे रहा कुछ नहीं बीपीएल कार्ड बनाने के लिए दिया है सिर्फ लंबा वाला मिला है कार्ड कहाँ है अप्लाई किए हुए मगर नहीं मिला कितना दिन हो गया बहुत दिन हो गया आज ही अप्लाई किया फिर भी साल भर से उधर हो गया नाम जो लिख के गया आप लोगों को मिला राशन पानी नहीं कुछ मिला आज कितना दिन हुआ कमान का नाम लिख के गया उग दिया नहीं दिया ना कितना दिन 15 दिन हो गया बीपीएल कार्ड यहाँ है आप उन लोग से पूछे कि क्या हुआ नाम लेके गया तो दिए का नहीं कहीं पूछे नहीं अच्छा दिल्ली के लेके आ रहा है नहीं तो कैसे बीपीएल कार्ड का कितना दिन अप्लाई किया एक साल हो गया चले आए फिर नहीं बोल बस रात में गए तो हम सोचे कि अपने अब्बू का नाम लिखा है तो फिर अपने घर में आके पूछे तो मम्मी बोली कि मेरा नाम लिखा हो तो फिर बोला नहीं है बाबू लिस्ट में हम फोन करेंगे तब आओगी तो उसकी आवाज़ ज़मीन के नीचे आया हो जाता लिख करके ले गए 1 अप्रैल को बोला कैंसिल हो गया और कुछ नहीं कल बुलाया तो बोला आप लोग का नाम कैंसिल हो गया भाई इस सरकार के तरफ से जो कुछ मिलेगा पब्लिक को गरीब आदमी को यहाँ तो बड़ा लूट रहा है गरीब तो भूखा मर रहा साल से पर ये? हम 70-72 साल से हैं तो कैंसिल फिर कैसे करके हुआ फिर नाम कैंसिल कैसे करके हुआ बोला खाते में खुद बोला ক্যান্সেল হয়ে গিয়া। এছাড়াও মানুষের পাশে দাঁড়াবার জন্য যা যা কাজ করা দরকার, যে যে বরাদ্দ টাকা যা যা খাতের জন্য দেয়া হয়েছে, যেমন পানীয় জলের মেশিন রিপেয়ার করার জন্য 5,000 টাকা দেয়া হয়েছে, সেই সমস্ত কিছুর হিসেব তিনি দেননি। অর্থাৎ কাউন্সিলর উপরন্ত কী কী কাজ করেছেন সেই খতিয়ান নিয়েও প্রশ্ন তোলেন তিনি। তিনি বলেন, মানুষের পাশে দাঁড়াবার কথা, সেখানে কাউন্সিলর নিজে চুরির রাস্তায় হাঁটছেন, মানুষের পাশে না দাঁড়িয়ে তিনি নিজের পকেট ভরার চেষ্টা করছেন। তিনি বলেন যে দলের মধ্যে ঝামেলা করে কোনো লাভ নেই, তাই তিনি বলেন প্রতিটা মানুষকে একত্রিত হয়ে কাজ করতে হবে, ভালো থাকতে হবে। ঠিক কি বলেছেন মোহাম্মদ শামশাদ দেখাবো আপনাদের। মেরা নাম মোহাম্মদ শামশাদ, মে 39 ওয়ার্ড কা কংগ্রেস কে হুম আর মে আপ সবই হিন্দুস্তানি ভাই কো করোনা সে যে জুঝ রে হ্যাঁ মে হদায়ত করতা হুম কি আমারা সামনে মে রমজান হ্যাঁ सबको रमज़ान का मुबारक महीना सबको मेरे भाई को सलाम और सभी कोई रमज़ान मुबारक महीना में रोज़ा रख के दुआ करे ये कोरोना ख़त्म हो जाए हिंदुस्तान से और सारे हिंदुस्तान के वासियों को यही कह रहे हैं कि हमारा बहुत अच्छा दिन आया है रमज़ान का महीना और रमज़ान के महीने में और हमारा बहुत कुछ हम मुसलमानों को रमज़ान महीने में बहुत कुछ हिदायत होता है और हम जान रहे हैं कि इसी रमज़ान महीने के अंदर में 10 से 15 रमज़ान के अंदर में कोरोना को ख़त्म होना है। आज
हम लोग चाहते हैं जितने हिंदुस्तान में हमारे हिंदू मुस्लिम सिख ईसाई हर कोई परेशान है, कारोबार से, रोजगार से, कोरोना से लेके आज जितने भी परेशानी हैं, इस परेशानी का हल का रास्ता इतना अच्छा दिन हम लोग को आया है। और इस दिन के अंदर में हमें सभी मोमिन को कह रहा हूँ, सभी मुसलमान भाई को कह रहा हूँ, वो रोज़ा खोलने से पहले, अजान से पहले जो दुआ पढ़ते हैं वो पढ़ के उसके बाद रोज़ा खोले, क्योंकि उनका रोज़ा का जो टाइम है और उसी टाइम का दुआ अल्लाह ताला का कबूल होगा। और सभी को मैं कहता हूँ आप इसके लिए दुआ कीजिए, कोरोना ख़त्म हो और हम आप सब ईद अच्छा से मनाएं। हर मुसलमान भाई हिंदुस्तान में ईद अच्छा से मनाएं। एक तो हिंदुस्तान के अंदर में एक ऐसा आप सर्टिफिकेट दीजिए कि लगे कि हिंदुस्तान के अंदर में मुसलमान भाई का दुआ आज पूरा वर्ल्ड के अंदर में लग गया है। आज रमज़ान महीना का मुबारक दिन का महीना का ईद लेके दोस्तों साथियों, ये तो हमारा ईद रमज़ान का महीना का ये हो गया। हमारा कुछ वार्ड के अंदर में जो आप सब के बीच में बोलना था, बोलना ये है कि आज सालों वर्ष से हमारा वार्ड के अंदर में ठंडा पानी का मशीन खराब पड़ा हुआ है और यहाँ पर ही बोलता है काउंसलर हमने बहुत काम किया। अगर ये काम किया तो इतना ठंडा मशीन खराब क्यों पड़ा हुआ है, मैं पूछने चाह रहा हूँ कि ख़राब मशीन क्यों पड़ा हुआ है। आप एक तो चीज़ गौर कर लीजिए, अभी हर जगह मीडिया में कुछ उनके चम्मच हैं, कुछ उनके चम्मच हैं जो चम्मच कहते हैं कि भैया बहुत अच्छा काम कर रहे हैं। वो ये नहीं बोल रहे कि भैया अच्छा काम कर रहे हैं, भैया 2-4-500 रुपया डेली का दे रहे हैं इसलिए भैया का दलाली कर रहे हैं। वो तो दलाल तो दलाली करेंगे, मगर मैं आप सबको उसी दलाल का मैं 2-4 फुटेज भी दिखाऊंगा आपको कि जो कल तक उस इंसान को गाली दे रहे थे, आज वही इंसान 2-400-500 के लिए दलाली कर रहे हैं। आपके हमारे बगल में एक चुलिया मस्जिद है, मैं आप सबको बताने चाह रहा हूँ, ये आपका जून से आपका 4 महीना का एक केस है 2015 का। 2015 में मैं आपको फोटोज भी दिखलाऊंगा जो दो ग्रुप बने थे, दो ग्रुप माने 5-6 आदमी एक तरफ, 5-6 आदमी एक तरफ। अब वो कौन सा ग्रुप थे मैं बता दे रहा हूँ आपको, वाबी सुन्नी का लेके हमारा चुलिया मस्जिद का बहुत बड़ा फसाद हुआ था। एक काउंसलर का काम क्या है, वार्ड के अंदर में सफाई, वार्ड के अंदर में गंदगी को साफ कराना, वो काउंसलर क्या देखे, 25 करोड़ का मामला है। अब 25 करोड़ का मामला को लेके इसने क्या किया कि खास के कुछ लड़कों को इकट्ठा किया और इकट्ठा करने के बाद में कॉर्पोरेशन में मीटिंग किया और बोला कि जितना भी लड़का है 4 लड़का ईटा देगा, 4 लड़का बालू देगा, 4 लड़का सीमेंट देगा, 4 लड़का छड़ सप्लाई देगा। ये 2500 रुपया का आपका चुलिया मस्जिद का आपका चुलिया लोग ने इसका एनाउंसमेंट किया था। मैं आपको बताने चाह रहा हूँ जिन्हें चुलिया ने कहा कि मेरे पास दुबई का कॉन्ट्रैक्टर है, मेरे पास दुबई का सब कुछ है, मैं दुबई का कॉन्ट्रैक्टर को बुला के हम लोग टेंडर देंगे, क्योंकि चुलिया सिर्फ इसी चुलिया नहीं है, पूरे हिंदुस्तान में चुलिया है। और हम लोग को चुलिया का एक टीम बनने का बाद ये किसी से 10 रुपया लिया नहीं जाएगा, ये चंदा किसी से किया नहीं जाएगा, ये जो भी होगा चुलिया करेंगे। ये बात सुनते साथ इस काउंसलर ने मैंने कुछ गुरुबाजी करके हमने देखा गुरुबाजी करके किया, करने का बाद में यहाँ पर ही क्या कर दिया, एक झमेला लगा दिया। मैंने सुन्नी का ये लोग चुलिया लोग सुन्नी है, अब इसमें कहा कि वाबी को डुगा दिया। अब ये कह रहे हैं कि यहाँ पर ही नमाज पढ़ाएंगे तो वाबी पढ़ाएंगे। आज चुलिया कहना है कि हम लोग का मस्जिद कौन पढ़ाएंगे नहीं पढ़ाएंगे ये हम लोग जानेंगे। ये लेके बहुत दिन ऐसा चला, इसका मैं शकल का नाम बता दे रहा हूँ, ये जो 25 करोड़ रुपया का चक्कर था, ये पहला आपका काउंसलर
मैंने गुरुबाजी में सब लगा रेडी किया। एक तो आपका सामने में कल्लू बख्तियार, जिसका नाम था कछुआ कल्लू, कछुआ का कारोबार था, जिसका बाप दादा का एक मामूली यहाँ पर घर और छोटा मोटा गाड़ी और दो दो बाड़ी का मालिक बन गया। इन लोग 420 काम करके सब कुछ यहाँ पर ही यहाँ राज कर रहे हैं। इन लोग का बाप दादा का यहाँ पर कुछ नहीं है। उसके बाद इस साइद, जिसका नाम डॉक्टर कहते हैं, डॉक्टर साइद, ये कल्लू का बनने लगा। ये एक तरफ ये हो गए मैंने, और एक लड़का अजमत, ये 5-7 आदमी एक तरफ इधर हो गए हैं, ये सुन्नी जमात में हो गए हैं। और उधर जसीम मैंने 5-7 को लेके वो हावी जमात में हो गए हैं। ये सबको लेके चले, और चलने के बाद ये ऐसा झमेला कि लग रहा था आए दिन झमेला नमाज के लिए हो रहा है, आए दिन झमेला हो रहा है। मैं पूछना चाह रहा हूँ, ये झमेला क्यों हो रहा था, किस लिए हो रहा था? मैं 39 वाट का इमाम को एक बार नहीं, दो बार नहीं, मैं 5 बार मन से कह दिया। मैं आज भी इमाम को जना रहा हूँ, ये इंसान क्या है जो कल तलक ये लोग झमेला कर रहे थे। आज सभी इंसान को देखिए, आज सभी कोई इंसान एक संग में जसीम का संग में घूर रहा है। तो आज सबको पर्दा, आज मैं आज सबको खोल रहा हूँ, आज पर्दा दिखा रहा हूँ। आज ये पर्दा में पूरा सामने में पिक्चर चल रहा है, आज देख लीजिए आप, ये खुला किताब में है। मैं इसके लिए आपको ये नहीं कह रहा हूँ कि आप क्या ए, मैं वार्ड के अंदर में आज 56-57 महीने के अंदर में कोई काम नहीं किया। उसके बाद कहते हैं कि हमने बहुत काम किया। हमने चैलेंज किया कि अगर तुमने काम किया तो मार्केट स्क्वायर मैदान में डिबेट में बैठियो हमारे संग में। तो वो पत्रकार को करते हैं कि हाँ मैं डिबेट में बैठूंगा, अभी एक महीना डेढ़ महीने के बाद हम बैठेंगे, हम टिकट का अनाउंसमेंट हो जाएगा तो बैठेंगे। इसमें टिकट अनाउंसमेंट से क्या मतलब है, इसमें टिकट अनाउंसमेंट से क्या मतलब है? आम जनता, ये 39 वार्ड के आम जनता ये बोलने चाह रहे हैं कि वो कभी डिबेट में आ नहीं सकते हैं, क्योंकि एक इंसान, चोर इंसान, आप सभी को मालूम है, एक चोर इंसान जिसका बाप दादा का कुछ नहीं था, आज वो करोड़पति बन गया। एक मेट्रो में काम करने वाला, चपरासी का काम करने वाला, आज करोड़ों से खिल रहा है। मैं आप सबको जनाने चाह रहा हूँ, हमारे वार्ड के अंदर में, 39 वार्ड के अंदर में काम के नाम में कुछ नहीं हुआ है, सिर्फ काम के नाम में गुंडागर्दी हुआ है, काम के नाम में परेशानी किया गया है जनता को, आम पब्लिक को डिस्टर्ब किया गया है। मैं आज आपको बताने चाह रहा हूँ, कुछ आदमी, इनका खास आदमी इंटरव्यू दे रहे हैं कि बहुत अच्छे काम किए हैं। जब अच्छे काम किए हैं तो डिबेट में बैठो ना। मैं उन सबको, दलाल को भी कह रहा हूँ, जो इनके दलाल 2-4-5 रुपये मिल रहे हैं, जो डॉक्टर साजिद, जो मैंने जाली सर्टिफिकेट है, इसके पास कोई प्रूफ नहीं है। मैं इसके नाम का थाना में FIR कागज़ जमा कर दिया, लालबेर में जमा कर दिया। मैं इसके बारे में हर जगह कागज़ जमा किया हूँ, मैं एक प्रूफ करूँगा। और ये हर मंच में ये खड़ा है, ये खास बोलता है हम काउंसलर का आदमी है, हम काउंसलर का आदमी है, हमारा कोई कुछ नहीं बिगाड़ सकेगा। मगर हमने कहा कि मैं सच्चा इंसान हूँ और सच्चा भाषा बोलता हूँ, मैं बिगाड़ के भी दिखाऊँगा। और जनता के सामने में मैं पूरा आपको, मैंने जो आप दाग लगे हुए हैं, कोरा बनने का कोशिश ना कीजिए, मैं दाग को सामने करूँगा, सबूत का सामने करूँगा आप सबको। मैं आप सबको एक फुटेज भी इसमें मेंशन करके दिखाऊँगा, चुलिया मस्जिद के लेके, जो 2015 जुलाई महीना से आपको जो चला, 4 महीना तक ये केस चला। मैं बहुत कुछ इस वार्ड के अंदर में बताने चाह रहा हूँ। ठंडे पानी आप सालों भर से देख लीजिए क्या पड़ा हुआ है। इसने कहा कि हमने बहुत काम किया मीडिया के बीच में, मैं अगर काम किया है तो आम पब्लिक इनको कह रहे हैं कि शमशाद के साथ में डिबेट में बैठ गया है, 39 वार्ड के अमाम रहेंगे और हम रहेंगे, ये रहेंगे, ये भाषा आम पब्लिक भी देख लेंगे, आम पब्लिक भी बयान करेंगे कि आपने क्या काम किया। BPL कार्ड जो इस वार्ड के अंदर में जिसको मिलना चाहिए था, जिस गरीब लोग को मिलना चाहिए था, उस गरीब लोग को BPL कार्ड मिला नहीं,
यह मिला पैसा वालों को मिला, जिसका डेली का मंडी में 10,000-20,000 का आमदनी का रास्ता है, उस इंसान के पास में बीपीएल कार्ड है। मैं पूछना चाह रहा हूँ, ये काउंसलर ऐसा कौन सा मैंने बीपीएल कार्ड को बिक्री करने का दुकानदारी किया है? बीपीएल कार्ड को देख लीजिए, आप गौर कर लीजिए, आज जो भी यहाँ पर ही है बीपीएल कार्ड आज पैसा वालों का है। मैंने ठंडा घर का पानी का आपको जो बारे में बताया, मैं ठंडा मशीन का बारे बताया हूँ कि आज एक भी चालू नहीं, सब खराब है। ये कोई MLA MP फंड का नहीं है, मैं आपको बताने चाह रहा हूँ भैया, ये MLA MP फंड का नहीं है, ये आपका एक समाज का है, मारवाड़ी समाज का ही है। इसका मेंटेनेंस करने का 5,000 रुपया दिया जाता है। आज हमारे एरिया के अंदर में 8 ठंडा मशीन है, 8 ठंडा मशीन पूरा पानी का जो ठंडा मशीन है सब खराब होकर पड़ा हुआ है साल भर से। आज इसको ना रिपेयर हो रहा है ना ठीक हो रहा है। सामने आपका रमज़ान महीना है, बहुत सारे हमारे भाई लोग का घर में फ्रिज नहीं है, इसी ठंडा पानी को लेकर रोज़ा खोलते थे। आज वो हमको कह रहे कि भैया आप देखिए, आज एक भी ठंडा पानी चालू नहीं है। मैं आप सबको कहने चाह रहा हूँ, बताने चाह रहा हूँ मीडिया के बीच में, मैं जब तलब हूँ आपके संग में हूँ। अच्छा, ठंडा पानी जो बढ़ाया गया किसके तरफ से बढ़ाया गया? ये मवाली समाज की तरफ से बढ़ाया गया, ये जो भी बढ़ा है मवाली समाज से बढ़ाया गया है। अब हर ठंडा पानी मेरे के नाम लिखा हुआ है, ये कोई कारपोरेशन MLA MP फंड का नहीं है। इसका 5,000 रुपया महीना एक एक पानी कल का मानी जो जो है जहाँ जहाँ बैठा हुआ उसको मेंटेनेंस कर दिया जाता है। ये समाज की तरफ से, मवाली समाज की तरफ से ये दिया जाता है। मैं आपको एक क्लियरिंग बता दिया हूँ कि आप देख लीजिए, वार्ड के अंदर घूल लीजिए, एक काउंसलर बोलता है कि हमने बहुत काम किया। अगर काम किया तो ये सब क्यों खराब है? मैं अपना आज सबके बीच में आज कुछ ज़्यादा नहीं कहूँगा, कुछ ज़्यादा नहीं बताऊँगा कि मैं आप सबको यही बता के वार्ड के अंदर में कोई काम नहीं, सिर्फ लुपा छुरी वाला काम हो रहा है, 420 काम हो रहा है, वही काम के बारे आपको मैंने बताया। और इनके पास जो भी आदमी हैं जो दिखाया शकल में, जो कल चुलिया मस्जिद में थे माने एंटी थे, आज उनके दोस्त बन गए। मैं आप सबको बताने चाह रहा हूँ और प्रूफ का संग मैं आपको दूंगा, और इसको आप पुरुष दिखाइए। जय हिंद, वंदे मातरम, मेरा नाम मोहम्मद शमशाद। क्लिक करूँ नीचे दावा बेल आइकन, सब्सक्राइब करूँ 24 आवर्स TV के, सब समय अपडेट थकून खबरें।